अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, जिन्हें वीर देखने वाले ने वीडियो देखने वाले ने उन्हें सारन अस्सलाम वालेकुम कहना हो। उम्मीद करना तुम बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, जिस तरह कि मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। भाई मेरी ये है स्टील काटने वाला मशीन, इसके साथ हम सऊदीया में स्टील काटते हैं। और ये देखें हमारे भाई ये हैं स्टील मेकर, बाय बाय कर रहे हैं आप लोगों को। ये देखें ये बात और ये सब दीवारों में सब दीवारें इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ हम बीम डालते हैं, ये बीम के अंदर सब रिंग डालते हैं। लेकिन अरबी ज़माने में हम उसको मकीना बोलते हैं। ये है जी वो मकीना। और नीचे की छत के ऊपर प्लाई लगी हुई है, प्लाई को हम ऊपर से देंगे और नीचे बलात रखेंगे, स्टील थोड़ा ऊपर होगा। और जो मेरे भाई दोस्त आना चाहते हैं सऊदी, वेलकम। उम्मीद करता हूँ कि मेरी वीडियो अपने दोस्त भाइयों के लिए बना रहा हूँ। इसके अंदर सारे तबूक आएंगे, ये जो खत्म इसके तबूक आएंगे, ये बन जाएगा। इसके ऊपर फिर हम 8 मिली हदीद स्टील बांधेंगे। और बाद में इसको कंक्रीट किया जाएगा। बहुत ज़्यादा स्टील डालते हैं, स्टील 16 मिली का है, यानी 16 mm का स्टील है टोटल। ये जितनी जो खाली जगह पड़ी हुई है इधर सब तबू करेगा। मौलवी साहब एक स्टील काट के दिखाएं हमको। चलो हम एक स्टील काटते हैं। कौन सा काटेंगे? निशान लगा लिया आपने? किधर से काटेगा? किधर है निशान? सामने। नीचे गिर गया है। ये तबूक का निशान लगाया हुआ है। सही है जी। साबुत स्टील डाला था और काट के रख दिया इन्होंने। ये जी कर रहे हैं सारा खसारा। देखा जी, ये कट गया है स्टील। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये आपको होगी। ओके बाय। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और लाइक भी करिएगा, सब्सक्राइब भी करिएगा। ओके, अस्सलाम वालेकुम।